सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube चैनल को, बेल के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले सबसे जल्दी। और हाँ दोस्तों, लाइक और कमेंट करना हरगिज़ ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम मज़ेदार इमली की चटनी के साथ चना चाट बनाने जा रहे हैं। ये डिफरेंट तरीके से बनती है, दही के साथ भी तैयार होती है, लेकिन आज हम आपको इमली के साथ तैयार करके बताएंगे। ये खाने में इंतहाई मज़ेदार होती है। आप भी मेरी इस रेसिपी के साथ ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले रात भर आपने चने और इमली को भिगो देना है। उसके बाद आपने हाथों की मदद से इस तरह मैश कर लेना है इमली को, ताकि इसका गूदा और पानी यकजान हो जाए। इमली की चटनी बनाने के लिए हमें जिन अज्जा की ज़रूरत होगी, उसके लिए हमें 2 कप्स शक्कर चाहिए। बाकी ये मसाले चाहिए होंगे, जिसमें काला नमक 1 टीस्पून, 1 टीस्पून लाल कुटी मिर्च, कुटा हुआ ज़ीरा, चाट मसाला और साथ में लहसुन का पाउडर शामिल है। हाफ ग्लास पानी में 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर के डाल के 1/2 टीस्पून जर्दा रंग या कोई भी कलर डाल लीजिए। 3 ग्लास पानी में इमली डालकर आप इमली को बॉईल कर लीजिए। साथ साथ चम्मच हिलाते जाएं। साथ ही इसमें तमाम मसाले डाल दीजिए। सबसे पहले 2 कप शक्कर के डाल दें। बाकी के मसाले, ये जो 1 टीस्पून सब मसाले थे, ये सब डाल दीजिए। अब इन सब मसालों और शक्कर को मिक्स कर लें और उबाल आने तक पकाती जाएं। जब इमली का पानी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तो इसको छानने में डालकर छान लें, ताकि इमली का गूदा और पानी अलग हो जाए। इसमें मज़ीद थोड़ा सा और पानी डालें। ये देखें फ्रेंड्स, हमने सारा निकाल लिया इसमें से इमली की गुठलियाँ, और ऐसे पानी हमारे पास रह गया है। अब दोबारा पैन में इमली का पानी डालकर उबाल आने तक पकाती जाएं। साथ में 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और साथ में हमने फूड कलर जर्दा रंग, अगर रेड कलर है आप वो भी डाल सकते हैं। ये ऑप्शनल है, ये आपकी मर्ज़ी है अगर डालना चाहें। इससे ये होता है कि ये थोड़ा थिक होना शुरू हो जाएगा। ये ले फ्रेंड्स, हमारी मज़ेदार इमली की चटनी तैयार है। इसको ठंडा होने दें। ठंडा होने पर ये मज़ीद गाढ़ी हो जाएगी। इसको आप फ्रिज में 2 वीक्स के लिए सेव भी कर सकते हैं। जब भी चना चाट बनाएं या कोई भी रेसिपी बनाएं, आप उसमें डाल के एंजॉय कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।